बबलू बच्चन ये लो पर्ची खींचो। पर्ची में जो सरप्राइज निकलेगा पीछे घूम रही लड़कियों को दो। मैं खींचूंगा ये वाला, इसमें लिखा है काले से गोरे में बदलने वाला पेंट। हाँ ये लो, हाजिर है काला पेंट। चलो देखते हैं किसे व्हाइट से ब्लैक में बदलना है। किसका मुंह करूं काला? चलो इसका मुंह कर देता हूँ काला। ओए ड्राम से बाहर निकल। क्या काम है? तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है, ये ले बन जा। भूतनी बुरा मत मानो, होली है। कमीना कहीं के मेरा 10 लाख के मेकअप खराब कर दिया। बबलू बच्चन फिर ये खींचो पर्ची। लाओ खींचता हूँ, इस पे लिखा है 5000। ये लो 5000। लाओ ये 5000 के इनाम किसको दूं? ओ लास्ट ड्राम वाले को दे देता हूँ। उसे छोड़ो, अभी बाद में दे दूंगा। पहले पास वाले